तो आज सुबह की शुरुआत होती है इन्हें निहारने से। आप कमेंट में ज़रूर बताना इसका नाम क्या रखा जाए। फिर इसे देखने के बाद मैंने पी चाय। चाय पीने के बाद मैंने बनाई ये प्रोजेक्ट फाइल। तो अभी मैं जाने वाली हूँ मेरे गांव पे, क्योंकि वहाँ है शादी और हम खाने जा रहे हैं खाना। शादी में जा रहे हैं तो इसके लिए तैयार भी तो होना पड़ेगा। तो फिर किया मैंने सस्ता सा ट्रांसलेशन। कैसी लग रही हूँ मैं कमेंट में ज़रूर बताना। मैं अकेली नहीं जा रही हूँ, मेरे साथ मेरी फ्रेंड भी जा रही है। अभी हम रास्ते में ही है। वहाँ पहुँचकर हमने खाया खाना। खाने में और भी डिश थी पर मैंने इतना ही। तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके बाय गाइस, जय श्री कृष्णा।